आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ रेस्टोरेंट स्टाइल तंदूरी गोभी की रेसिपी। कम मेहनत में, कम इंग्रेडिएंट्स में, वो भी हेल्दी तरीके से। तो चलिए आज की ये तंदूरी गोभी की रेसिपी को शुरू करते हैं। तंदूरी गोभी बनाने के लिए एक बाउल में हम 2 चम्मच हंकड़ ले लेंगे, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर। फिर हम इसमें आधी छोटी चम्मच ये गरम मसाला पाउडर डाल देंगे, 1 चम्मच अनारदाना पाउडर डाल दें। फिर हम इसमें थोड़ा सा फूड कलर डाल देंगे या फिर तंदूरी कलर। साथ में ही हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक और 1 चम्मच तेल डाल देंगे। तो यहाँ पे ये तेल डाला मैंने। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। जैसे ही दही मसाले जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, हम इसमें डाल देंगे गोभी। तो यहाँ पे गोभी को मैंने धो के और काट के रखा है, तो 300 ग्राम गोभी मैंने इस्तेमाल किया है। गोभी डालने के बाद हम इन मसालों से इसे अच्छे से कोट कर देंगे। जैसे ही मसाले जो है वो दही के ऊपर अच्छे से कोट हो जाएंगे, हम इसे ढक के 1 घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए रख देंगे। तो आप इसे फ्रिज में 1 घंटे के लिए रख दें। 1 घंटा यहाँ पे हो चुका है और ये हमारी गोभी जो है वो अच्छे से मैरिनेट हो गई है। तो अब हम इसे कुक कर लेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे ना कि हम इसे बेकिंग ट्रे में ऐसे रख देंगे। तो यहाँ पे ट्रे पे कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस आप गोभी को ऐसे रख दें। आज की इस तंदूरी गोभी को हम LG चारकोल हेल्दी ओवन में कुक करेंगे। तो रेसिपी बुक मैनुअल के हिसाब से हम यहाँ पे माइक्रोवेव ओवन के अंदर ये हायर रैक रखेंगे और इसके ऊपर हम ये बेकिंग ट्रे रख देंगे। फिर हम ओवन को बंद करके इसका मोड सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे ये चारकोल मोड और इसका जो नंबर है रेसिपी बुक में वो वाला मोड सेलेक्ट करके स्टार्ट कर देंगे। जैसे ही ये पहली बार बीप करेगा, हम ओवन को ऐसे ओपन करेंगे और उसके बाद ट्रे निकाल के इसके ऊपर हल्का सा ऑयल स्प्रिंकल करेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा तेल आप स्प्रिंकल कर दें और इसके बाद इन गोभी को एक बार पलट दें। ट्रे को हम वापस ओवन में रख के और वापस स्टार्ट का बटन दबाएंगे और कुछ भी नहीं करना है। जैसे ये एंड होगा, हमारी तंदूरी गोभी जो है वो बनके तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे ये टाइमर ख़त्म हुआ और ओवन को ओपन करके हम ये तंदूरी गोभी निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये कलर कितना बढ़िया है ना। तो सर्व करने के लिए आप इसे तीखी हरी चटनी और इसके साथ अनियन स्लाइसेस या फिर टमाटर स्लाइसेस, जो भी सैलड आपको पसंद है उसके साथ आप इसे गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। तो कम मेहनत में और कम इंग्रेडिएंट्स में घर पे आप बाजार जैसा ये तंदूरी गोभी बनाएं, वो भी बिना मेहनत के। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी और ऐसे ही हेल्दी रेसिपीज़ के लिए आप LG इंडिया की वेबसाइट विजिट करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।